Good morning all. Today we are going to study about what, where, how and when, our first chapter of history of 6th standard. Okay, so we have learned about it. So this is a basic review and basic brief of this chapter so that you can understand the chapter more accurately. So what can we know about the past? The first things which we always consider is what should we know about past or what can we? लाइक हम क्या जान सकते हैं अपने पास्ट के बारे में. तो देर आर फ्यू थिंग्स विच वी कैन नो. सो द फर्स्ट थिंग इज फूड पीपल ईट, मीन्स वॉट काइंड ऑफ फूड पीपल वर ईटिंग एट दैट टाइम पीरियड, मीन्स पुराने ज़माने में हमारे पूर्वज जो थे वो कैसा खाना खा रहे थे. सेकेंड, काइंड ऑफ क्लोथ दे वोर, मीन्स वॉट काइंड ऑफ क्लोथ दे वर वेयरिंग एट दैट टाइम. लाइक वी हैव फ्रॉक्स, वी हैव पैंट्स, वी हैव स्कर्ट्स, मैनी काइंड ऑफ ड्रेसेस वी वोर. But what kind of dresses they were wearing at that time. Third, houses in which they lived. Like nowadays we are living in pakka house. Many of us are living in pakka house. Some of the people are living in kacha houses. But us time, purane time pe log kaise rehte the aur kaise gharon mein rehte the, that we are going to know. Fourth, know the lives of hunter, farmers, rulers, etc. So how hunters were living. Hunters were those people who were killing animals and eating it, like shikari. Farmers who were doing agriculture. Rulers were kings. Ki kings kaise rehte the. Then merchants kaise rehte the. Merchants were the traders. Now fifth, we can also know that what kind of games, stories and song they were listening and playing. Like games, we have too many games nowadays. We have online games, we have many games like outdoor games, indoor games. So what kind of games they were playing at that time? Then stories, what kind of stories they were listening at that time? What kind of songs they were listening at that time? ठीक है? आज अलग टाइप के सॉन्ग सुनते हैं हम, but in past maybe they were listening folk songs like that. Now sixth, about life of the people. Now how people were living. Now, where did people live? The question occurs that लोग रहते कहाँ थे. So there were few places where people started living, and the most populated area or the most liked area, जहाँ पर लोग सबसे ज़्यादा रहना पसंद करते थे, it was bank of the rivers. So in India there are many rivers. So people were started living near the rivers or near the banks of the rivers. Banks मतलब किनारे, रिवर्स के किनारे किनारे. सो फर्स्ट ऑफ ऑल नर्मदा रिवर. सो हेयर इज द मैप ऑफ इंडिया. नाउ यू कैन सी हेयर देर आर मेनी रिवर्स लाइक इंडस, ब्रह्मपुत्र, गंगा. नाउ देयर इज अ रिवर कॉल्ड नर्मदा विच स्टार्ट्स फ्रॉम MP, दैट इज मध्य प्रदेश. दिस स्टेट इज मध्य प्रदेश एंड इट स्टार्ट्स फ्रॉम हेयर एंड एंड इन अरेबियन सी. Now, this near this river, many of the civilizations occur, or people were living in this area, bank of the river. ठीक है, rivers के आसपास रहते थे. Now, how they were living? So basically, the people who were living near Narmada River, they were skilled gatherers. Now, skilled gatherers means those people who were gathering food from forest, like they were not doing agriculture, but only they were gathering food. जैसे forest में जो भी produce होता है, they were gathering that. Knew about forest wealth. These people were knowing that which kind of plants is nutritious, which is poisonous, like all these things they were knowing about forest. Collected roots, fruit and etc. Whatever forest were giving them, they were collecting it. Like fruits, vegetables and many more things like honey, wood, like this. And people living near Narmada rivers were also doing hunting and gathering, like they hunted animals also. So they were kind of hunters also. Now the next place is Suleiman and Kirtar Hill. So where is Suleiman and Kirtar Hill? This hill is in Pakistan. So can you see here? This map is only of India now, so that's why we cannot see Suleiman and Kirtar Hills. So this area, there are some hills here, they are Suleiman and Kirtar Hills.
So here people also lived, okay, near this Suleiman and Kirtar Hills. So what they were doing? So men and women first began to grow crops here. They started growing crops like wheat and barley. Which kind of crops they were growing? Wheat and barley. They reared animal. A reared animal means they were domesticating animals. Wo janwaron ko palte the. Like which kind of animals they were rearing? Like we cannot rear lion, tiger and all. So which kind of animals they were rearing? Sheep, goats and cattle. Okay, these were the major animals they were rearing. Now, they lived in villages. They were a quite developed people and they were living in villages. Earlier, people were moving from one place to another place. But, kuch time baad, logon ne agriculture jab start hua, to logon ne ek hi jagah rehna shuru kiya. Now, we will learn about Vindhya and Garo Hills. Now, where is Vindhya and Garo Hills? So, there are two hills. One is Vindhya and one is Garo. So, Vindhya is in Madhya Pradesh. Can you see here? This is Vindhya Hills and this is Garo Hills. Vindhya is in Madhya Pradesh and Garo Hills is in Assam. So, people started living here also, near these hills. Why? Because there were rivers near these hills. So, they developed development of agriculture. They also started doing agriculture here. And do you know, rice was first grown to the north of Vindhya. Means if this is Vindhya Hills, imagine this is Vindhya Hills. Okay, now this will be the east, this will be the west, south and north. So here in this part people started growing rice. What they were started growing? Rice. Now Ganga and its tributaries. So basically Ganga is a river, the biggest river of our India. ठीक है, ये बहुत जानी मानी रिवर है हमारी कंट्री की. एंड हेयर इट इज दिस गंगा रिवर. वी आर टॉकिंग अबाउट दिस रिवर एंड इट्स ट्रिब्यूटरीज. देयर आर स्मॉल स्मॉल रिवर जॉइनिंग दिस गंगा रिवर. ओके, सो दीज आर कॉल्ड ट्रिब्यूटरीज. दे हैव डिफरेंट नेम ऑल्सो. एंड वन फेमस रिवर इज यमुना. वन फेमस रिवर विच जॉइन्स विद गंगा इज यमुना एंड इट इज ऑल्सो ट्रिब्यूटरी ऑफ गंगा. नाउ first of all tributary. So basically tributary a small river that flows into a large river. Okay, imagine this is a large river, this is a main river, and these are the small rivers that are joining with the main river. These are the tributaries. Theek hai, yahi small rivers jo hoti hain inko tributaries bola jata hai. So near Ganga river in ancient India, area of south of Ganga was known as Magad. So basically it is talking about Bihar. So let us see in the map. So this is Bihar and this is Ganga. East of Ganga, west of Ganga, north of Ganga and south of Ganga. So it is talking about this area. Is area ko pehle Magad bola jata tha. Kya bola jata tha? Magad. इस जगह का नाम था, जैसे आज इसका नाम बिहार है वैसे पहले जमाने में इसका नाम था मगध. सो इट्स रूलर्स मीन्स किंग्स वर वेरी पावरफुल. दे वर रूलिंग दिस होल एम्पायर वेरी एफिशिएंटली. दे सेट अप अ लार्ज किंगडम. नाउ व्हाट इज किंगडम? सो अ कंट्री विच इज रूल्ड बाय अ किंग और अ क्वीन इज किंगडम. किंगडम दैट इज अ कंट्री विच इज रूल्ड बाय किंग. कोई भी कंट्री जिसको किंग या क्वीन रूल करता है दैट इज नोन एज किंगडम. इंडस रिवर एंड इट्स ट्रिब्यूटरीज. नाउ वी विल फोकस ऑन इंडस रिवर. इट इज अ रिवर इन पाकिस्तान विच स्टार्ट्स विद इन चाइना और तिब्बत एंड फ्लोज फ्रॉम हेयर देन इट गोज इन अरेबियन सी हेयर. सो देर आर मेनी ट्रिब्यूटरीज ऑफ इंडस रिवर. ओके, लाइक दीज स्मॉल ट्रिब्यूटरीज इट हैव. सो वी विल स्टडी अबाउट इट. Now, this is Indus, the whole Indus River here. Okay, we are going to focus on this area. So, 4,700 years ago, some earlier cities flourished on the bank of Indus and its tributaries. So, jo sabse pehli cities thi na, wo Indus River ke paas develop hui thi. If someone asks you that where was the first
cities were flourished, so you will say Indus River and its tributaries. Do not forget its tributaries, because there are 5 tributaries of Indus that you need to remember. One is Jhelum, Chenab, Ravi, Satluj and Bias. These were the rivers which were very important in ancient period. क्योंकि इन्हीं रिवर्स के किनारे लोगों ने रहना शुरू किया था और लोगों ने सिटीज डेवलप की थी. नाउ टाइमलाइन ऑफ मेजर डेवलपमेंट. नाउ हम पढ़ेंगे टाइमलाइन के बारे में. टाइमलाइन होता है कि कौन से समय में क्या चीज़ हुई. लाइक फ्रॉम नाउ 8000 ईयर अगो, 8000 साल पहले, ग्रो क्रॉप्स वीट एंड सीरियल्स. पीपल स्टार्टेड ग्रोइंग क्रॉप्स 8000 ईयर अगो. And they were rearing sheep, goat, cattle, and they were living in villages. About 4,700 years ago, earlier cities flourished on the bank of river. On which river's bank the cities flourished? That is Indus River and its tributaries. About 2,500 years ago, cities developed on the bank of Ganga and its tributaries. So these are the timelines. Okay, now we have studied about different areas where people started living. Now why people were traveling at that period of time? Na, in past also people were traveling from one place to another place. Now we want to know that why they were traveling. Nowadays we travel for occupation, we travel for adventure, we travel for enjoying the season like this. But why earlier people were traveling? पहले क्यों travel करते थे? उनके पास तो सब मतलब they were satisfied with their agriculture. But then afterwards, so reasons of traveling, there are 5 reasons. Okay, first, they traveled over hills, mountains, desert and plains. They were crossing a large amount of area and distance for moving from one place to another place. Now why they were doing this? In search of livelihood and escape from natural disaster like flood and drought. So basically they were searching livelihood. वो occupation ढूंढ रहे थे, employment ढूंढ रहे थे, नौकरी ढूंढ रहे थे वो लोग एक जगह से दूसरी जगह जाके. Then they wanted to escape. वो निकलना चाहते थे natural disaster से. Imagine in an area there is flood occur or drought occur. So वो area तो अब वो रह नहीं पाएंगे वहाँ पर. So they travel from one place to another place in search of occupation so that they can work and they can continue with their families. Now, men marched in army to conquer other lands. So we have studied that बहुत सारे kings आ गए थे इस time पे. तो kings दूसरी जगह पे conquer करते थे. Conquer means they want to grab that area or capture that area. वो उस एरिया पे कब्जा करना चाहते थे तो वो अपनी आर्मीज को लेके जाते थे सो दैट दे कैन फाइट विद द अदर किंग एंड दे कैन कॉन्कर दैट एरिया. थर्ड, मर्चेंट्स विच आर ऑल्सो नोन एज ट्रेडर्स. जो ट्रेडर्स होते हैं ना, जो सामान बेचते और खरीदते हैं दूसरी जगह जाके, दे आर ट्रेडर्स. विथ कारवांस और शिप्स कैरिंग वैल्यूएबल गुड्स. So merchants and traders were moving from one place to another place so that they can buy goods. Goods means saman, or they can sell goods in other place. So trade karne ke liye bhi log travel karte the bahut dur dur tak. Now religious teachers to advise people and teach people. Religious leader hua karte the jo apne dharm ko badhane ke liye ek jagah se dusri jagah jaake logon ko achhi achhi baatein sikhate the. Now impact of traveling. Now how this traveling affected us or how it helped us. Jaise traveling hoti thi, ab log ek jagah se dusri jagah ja rahe hain to unki knowledge bhi exchange hogi. So is traveling ki wajah se kuch cheeze hui. Pehli, it enriched our cultural tradition, means hamare jo culture tha, the way of celebrating festival, the way we dressed and many more things. The things we eat are our culture. ठीक है, इसमें जब बाहर के लोगों ने ऐड किया तो हमारे पास जो हमारा जो कल्चर था वो इनरिच हुआ और ज़्यादा बढ़ा. इसमें नई नई चीज़ें ऐड हुई. न्यू वेज ऑफ कार्विंग स्टोन्स एंड कंपोजिंग म्यूजिक्स वर लर्न. जब बाहर के दो लोग मिले तो उन्होंने अपना अपना तरीका बताया. दैट हाउ देवर लिसनिंग सॉन्ग्स, विच काइंड ऑफ कार्विंग दे डू, स्टोन में कैसी कैसी चित्रकारी करते हैं वो लोग.
तो एक दूसरे से उन्होंने सीखा एंड दिस हेल्प्ड अस हेल्प टू डेवलप न्यू वेज ऑफ कुकिंग फूड. दे वर डेवलपिंग, अब बाहर से लोग आए तो उन्होंने अपने अपने जगह के खाने के बारे में बताया, फिर लोगों ने यहाँ से सीख के गए वो लोग. सो दे हेल्प टू डेवलप न्यू वेज ऑफ कुकिंग फूड. नए नए फूड्स आए हमारी कंट्री में, जैसे लाइक पास्ता. पास्ता केम फ्रॉम आउटसाइड, है ना. पास्ता हमारा इंडियन कल्चर का फूड नहीं है, पास्ता बाहर का फूड है. बर्गर, पिज्ज़ा, सो ये ट्रैवलिंग की वजह से ही एक जगह से दूसरी जगह ये फूड गए. नाउ नेम ऑफ द लैंड, हमारे इंडिया का नाम कैसे पड़ा. सो बेसिकली वी यूज फॉर आवर कंट्री वी यूज टू नेम्स, इंडिया फॉर इंग्लिश एंड भारत हिंदी. सो दे आर द मॉडर्न नेम्स ऑफ आवर कंट्री. सो ये इंडिया जो वर्ड है ना, ये रिवर से आया है, इंडस रिवर से. इंडस रिवर वी हैव सीन इन द मैप, दैट इज इन पाकिस्तान. नाउ इंडस रिवर को हिंदी में और संस्कृत में सिंध बोलते हैं, सिंधु रिवर. ओके, इट इज नोन एज सिंधु रिवर इन संस्कृत. सो जो ईरानीज और ग्रीक्स थे, जो मैंने आपको मैप में दिखाए थे व्हेन वी वर टेकिंग क्लास, सो दे वर वेरी फेमिलियर विद दिस इंडस रिवर. मतलब वो इंडस रिवर को जानते थे एंड दे कॉल इट हिंदोस और इंडोस. उनके प्रोनंसिएशन में थोड़ी सी परेशानी थी, सो उन्होंने इंडस को हिंडस कर दिया. सो दैट्स व्हाई वी ओरिजिनेटेड, दिस नेम इज ओरिजिनेटेड. सो द लैंड टू द ईस्ट ऑफ द रिवर, और विच रिवर, इंडस रिवर. द लैंड टू द ईस्ट ऑफ इंडस रिवर वर नोन एज इंडिया. पुराने जमाने में इंडस रिवर के ईस्ट में जो लैंड था उसको इंडिया बोलते थे. तो ये हो गया हमारा ईस्ट, ये हो गया वेस्ट, ये हो गया नॉर्थ और ये हो गया साउथ. ये इंडस रिवर का है. तो इंडस रिवर के जो भी ईस्ट में जो एरिया था उसको इंडिया बोलते थे उस टाइम पे. नाउ द नेम भारत वॉज यूज फॉर अ ग्रुप ऑफ पीपल हु लिव्ड इन नॉर्थ वेस्ट. जो नॉर्थ वेस्ट एरिया में रहते थे उनको बोलते थे भारत, ठीक है. और उसी से हम लोगों ने भारत अपना नाम लिया है. और ये भारत कहाँ लिखा हुआ था, फर्स्ट मेंशन ऑफ दिस भारत और भरत, दैट इज इन ऋग्वेद. ऋग्वेद एक बुक है, हमारे पास चार वेद हैं, वेरी इंपॉर्टेंट फोर बुक्स वी हैव ऑफ आर पास्ट. तो दीज फोर आर ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद एंड अथर्ववेद. और सबसे पुराना है ऋग्वेद. इफ समवन आस्क यू दैट विच वन इज द ओल्डेस्ट बुक वी हैव, देन यू विल से ऋग्वेद. नाउ फाइंडिंग अबाउट पास्ट. नाउ हाउ वी कम टू नो अबाउट पास्ट एंड हमें कैसे पता चला कि लोग कैसे रहते हैं. सो वी केम टू नो बाय फ्यू थिंग्स लाइक मैन्यूस्क्रिप्ट्स, इंस्क्रिप्शन एंड थ्रू आर्कियोलॉजिस्ट. सो वॉट इज मैन्यूस्क्रिप्ट, सो बाय सर्चिंग बुक्स रिटन इन पास्ट. सो फाइंडिंग अबाउट पास्ट हमने कैसे ढूंढा, बाय सर्चिंग बुक्स दैट वॉज रिटन इन पास्ट. जो पुराने जमाने में बुक्स लिखी गई थी उससे हमने नॉलेज निकाली एंड उस जमाने की बुक्स को बोलते थे मैन्यूस्क्रिप्ट. और ये हाथ से लिखी जाती थी, इट वॉज रिटन बाय हैंड. सो रिटन ऑन पाम लीफ और ऑन बार्क ऑफ बिर्च ट्री. या तो ये पाम लीफ पे लिखी जाती थी, या तो ये लीफ पे लिखी जाती थी, या बार्क पे. बार्क मीन्स स्टेम, ये जो होता ना बड़ा सा बार्क, ट्री का बार्क होता, उस पे लिखी जाती थी. बट देयर वॉज अ प्रॉब्लम विथ मैन्यूस्क्रिप्ट एंड देयर इज अ प्रॉब्लम विथ मैन्यूस्क्रिप्ट, दैट मैन्यूस्क्रिप्ट वॉज यूजली ईटन बाई इंसेक्ट्स एंड दे वर डिस्ट्रॉयड ऑल्सो. सो एंड मैनी गॉट प्रिजर्व्ड ऑल्सो, मतलब बहुत सारी डिस्ट्रॉय हो गई और कुछ बच गई. तो कौन सी बची, विच वर प्रिजर्व इन द टेम्पल्स एंड मोनेस्ट्रीज. मोनेस्ट्रीज आर द प्लेस वेयर बुद्धिस्ट एंड जैनिज्म, जैन पीपल प्रे. जैसे हिंदू में टेम्पल में जाते हैं हम, तो बुद्ध और जैन लोग मोनेस्ट्रीज में जाते हैं फॉर मेडिटेटिंग एंड ऑल. नाउ विच, सो मैन्यूस्क्रिप्ट हमने पढ़ लिया दैट इट वॉज रिटन बाय हैंड, इट वॉज डिस्ट्रॉयड ऑल्सो एंड इट वॉज प्रिजर्व बाय मोनेस्ट्रीज. बट वॉट वॉज रिटन ऑन दिस मैन्यूस्क्रिप्ट, विच सब्जेक्ट वॉज रिटन इन दिस मैन्यूस्क्रिप्ट. सो दिस वॉज रिलेटेड टू रिलीजियस बिलीफ, लोग जो धर्म में मानते थे उनके उसके बारे में लिखते थे. लाइफ ऑफ किंग्स, किंग्स कैसे रहते थे, कौन से बैटल्स जीते थे, दैट वॉज ऑल्सो मैंशन इन इट. मेडिसिंस, अबाउट मेडिसिंस, साइंस, एपिक्स. एपिक्स मीन्स बिग स्टोरीज. मैन्यूस्क्रिप्ट में बड़ी बड़ी स्टोरीज भी लिखी जाती थी. पोएम्स एंड प्लेज, दीज वर द थिंग्स विच वर रिटन
on manuscript. Now the second thing by which we come to know about our past, that is inscriptions. So inscriptions are also written evidence. वो भी लिखित होते थे, but there is a twist. वो कहाँ लिखे होते थे? जैसे manuscripts palm leaf पे या bark पे लिखे होते थे trees के. But inscriptions जो थे वो written on hard surface, that is on metal or stone. ये या तो metal पे लिखे जाते थे या stones पे. इसमें inscribed क्या होता था? जैसे आप लिख तो पाएंगे नहीं हम स्टोन पे, तो उनको कार्व किया जाता था या इंस्क्राइब किया जाता था, उसमें खोद खोद के लिखा जाता था. सो दिस वॉज वॉट वॉज इंस्क्राइब इन दीज इंस्क्रिप्शंस, किंग्स ऑर्डर्स सो दैट पीपल कुड सी एंड ओबे देम. सो किंग्स जो था अपने ऑर्डर लिखवाते थे कि लोगों को क्या करना चाहिए, और फिर उस गांव में जाके रख देते थे सो दैट पीपल कैन रीड फ्रॉम दिस इंस्क्रिप्शन एंड ओबे देम, उसको माने और उसको फॉलो करें उनके रूल्स को. पीपल रिकॉर्डेड वॉट दे डिड. सो राजा रानी या ऑर्डनरी पीपल, मेनी टाइम्स दीज काइंड ऑफ पीपल वर रिकॉर्डिंग वॉट दे वर डूइंग इन देयर डेली लाइफ, और उसको इंस्क्रिप्शंस पे लिखते थे. नाउ किंग्स केप्ट रिकॉर्ड ऑफ द विक्ट्रीज इन बैटल्स. सो जब भी राजा कोई बैटल जीतता था उसका भी रिकॉर्ड इंस्क्रिप्शंस में रखा जाता था. Now, archaeologists. Archaeologists are those people who study the remains of buildings, paintings and sculptures. वो लोग होते हैं archaeologists जो study करते हैं किस चीज़ को, buildings को, paintings को और sculptures को. पुरानी buildings होती हैं उनको study करेंगे. Now they explore, excavate. Excavate means होता है dig under surface. ज़मीन के अंदर जो खुदाई होती है उससे जो चीज़ें मिलती हैं हमें उसको study करने वाले archaeologists होते हैं. तो वो क्या ढूंढते हैं? दिस फाइंड दे डू दिस एक्सकेवेशन टू फाइंड टूल्स, वेपन्स, वेपन मतलब हथियार, पॉट्स, पैन्स, ऑर्नामेंट्स एंड कॉइन्स. दे फाइंड ऑल दिस थिंग्स एंड आफ्टर फाइंडिंग दिस ऑल व्हाट दे डू, दे स्टडी देम कि किस टाइप का कॉइन है, किस मेटल से बना है, किस टाइम किस रूलर ने इसको बनवाया है, ये सब चीज़ें. सम ऑब्जेक्ट्स वर मेड अप ऑफ स्टोन्स, बोन्स, बेक क्ले और मेटल. इसमें से बहुत सारे ऑब्जेक्ट्स जो बच गए हैं या जो बच जाते हैं टाइम के साथ ज़मीन के अंदर, वो होते थे या तो स्टोन से बनते थे या बोन्स से या बेक मिट्टी से. मिट्टी को जब जला दिया जाता है तो दैट इज़ बेक क्ले एंड मेटल. सो बेसिकली दे लुक फॉर बोन्स ऑफ एनिमल, बर्ड्स एंड फिशेज सो दैट दे कैन नो अबाउट द पास्ट. और इन सब चीज़ों से वेपन्स बनते थे, बोन्स से वेपन्स बनते थे, दैट्स वाई देवर फाइंडिंग ऑल दिस थिंग. नाउ हिस्टोरियंस. हिस्टोरियंस आर पीपल हु स्टडी द पास्ट. हिस्टोरियंस क्या करते हैं? पास्ट को स्टडी करते हैं और हमें ईजी करके बताते हैं जो भी हम पढ़ रहे हैं ये हिस्टोरियंस ने लिखा है. सो दे यूज सोर्सेज लाइक, अब हिस्टोरियंस को पास्ट के बारे में पता कैसे चलता है? सो दे यूज थ्री सोर्सेज, मैन्युस्क्रिप्ट, इंस्क्रिप्शन एंड आर्कियोलॉजी. जो भी मैन्युस्क्रिप्ट में लिखा होता है, जो इंस्क्रिप्शंस में लिखा होता है और जो आर्कियोलॉजिकल एविडेंस होते हैं, जो कॉइन्स, जो वेपन्स, जो टूल्स हमें ज़मीन से मिले होते हैं उनको स्टडी करके वो फिर उस पर हिस्ट्री लिखते हैं. नाउ बाय दिस वी एंड विद दिस आवर चैप्टर. नाउ द लास्ट थिंग, दिस इज़ अ टाइमलाइन. टाइमलाइन मतलब ये मान लो हम यहाँ से शुरू हुए हैं जीना और यहाँ तक हम यहाँ पर हैं, ये ईयर है, ठीक है. सो बेसिकली ये जो ईयर्स होते हैं ये टू पार्ट्स में डिवाइडेड है. सो दिस इज द मिडल वन. सो बर्थ ऑफ क्राइस्ट ये जीरो है. राइट हैंड साइड सी ई और ए डी बोलते हैं और लेफ्ट हैंड साइड बी सी ई और बी सी बोलते हैं. सो जो भी ईयर, जो भी घटना जो थी इस टाइम पीरियड में घटी थी, लाइक मान लो 1300 में कुछ हुआ, तो 1300 डेट कैसे लिखेंगे हम? 1300 बी सी या बी सी. बी सी ई लिख सकते हैं या बी सी लिख सकते हैं, दोनों में से कोई एक. अब ये होता क्या है? सो क्राइस्ट का जब जन्म हुआ उससे पहले की टाइम पीरियड को हम बिफोर कॉमन एरा बोलते हैं या बिफोर क्राइस्ट बोलते हैं, दोनों में से कोई एक बोल सकते हैं, ठीक है. अब क्राइस्ट के जन्म के बाद जो टाइम आया उसको बोलते हैं कॉमन एरा या एनो डोमिनी. एनो डोमिनी का लिटरल मीनिंग होता है, इस वर्ड का मीनिंग होता है इन द ईयर ऑफ लॉर्ड. क्राइस्ट के जन्म के बाद या उस टाइम पीरियड को एनो डोमिनी बोलते हैं. इसलिए
जब अगर हम अपनी ईयर लिखते हैं, अगर हम अपना जैसे हम 2021 में जी रहे हैं, सो इसके आगे क्या आएगा, या तो हम एडी लिख सकते हैं या हम ऐसे लिख सकते हैं 2021 CE. एडी मीन्स एनो डोमिनी और सीई मीन्स कॉमन एरा. सो थैंक यू.